ये देख सकते हो आप कितना ही खूबसूरत और कितना ही शानदार है यहाँ पे ये वाटरफॉल। ये देख सकते हो आप, बहुत ही अच्छा है। ये देखो कैसा ही लहरों में चल रहा है, बहुत ही खूबसूरत है ये देख सकते हो आप। बिल्कुल नेचुरल है ये, कहीं पे कुछ भी बनावट नहीं है। बहुत अच्छा है, एक टाइम पे बहुत ही टॉप पे जाने वाली है ये जगह। ये सब दीवार है, हीरा वर्षा दीवार के बीच में आता है। ये व्यू है आगे पीछे, बहुत ही अच्छी जगह है। और ये रोड है भी कच्ची है, कुछ टाइम बाद ये भी पक्का हो जाएगा। लाइव ही है हम, अभी कुछ देर बाद ये वीडियो हम डाल देंगे इंस्टाग्राम या फेसबुक में।